हाय एवरीबॉडी, क्या हाल चाल। मैं डॉक्टर बुशरान। आजकल लोगों के सामने एक समस्या, एक दिक्कत आ रही है। वो दिक्कत हो रही है सूखी खांसी, हाथ पैरों में दर्द, थका थका सा महसूस होना और कभी कभी अनईजीनेस सा लगना। ये सारी चीजें हो रही हैं और ये सारी चीजें हो रही हैं ज्यादा देर एसी में रहने की वजह से। अब गर्मी इतनी ज्यादा हो रही है कि लोग सुबह शाम हर वक्त एसी में रह रहे हैं, जिस वजह से बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है। अब जिस रूम में एयर कंडीशनर चलेगा उस रूम में जो नमी है वो तो खत्म हो ही जाएगी, साथ ही साथ हमारे जिस्म की, बॉडी की भी नमी, पानी खत्म हो जाएगा और ये सूखी खांसी, ड्राई कफिंग, हाथ पैरों में दर्द होना, थका थका सा लगना, ये सारी समस्या सामने आ जाएगी। अब इस समस्या से बचने के लिए क्या किया जाए? तो जिस रूम में रह रहे हैं, जहां एसी लगी है, जहां लेटते बैठते हैं, तो वहां पे पानी से भरी हुई बाल्टी रखें। उसकी वजह से थोड़ी बहुत नमी बनी रहेगी। मैं ये नहीं कहूंगा कि उसकी वजह से बॉडी हाइड्रेट बनी रहेगी, ये नहीं होगा, पर डिहाइड्रेट कम होगा। ओके, अगर पॉसिबल हो, अगर एसी के बजाय आप लोग कूलर में रहें इस बीच, इस मौसम में, वो ज्यादा बेहतर रहेगा। पर अगर ऐसा संभव नहीं है, आपको एसी में ही रहना है, तो अपने रूम में 1 बाल्टी या 2 बाल्टी पानी से भरी हुई रखें, उससे आपको फायदा रहेगा। सूखी खांसी बहुत ज्यादा हो रही है लोगों के बीच। आप आस पड़ोस देखोगे, आपको मिल ही जाएगा कोई ना कोई शख्स ऐसा। तो इन सारी समस्याओं से बचने के लिए ये उपाय है, ये करिए। ओके, और अपना ख्याल भी रखें, अननेसेसरी बाहर ना निकलें। बहुत गर्मी है, घर में भी रह रहे हैं, तो ये सारी चीजें चेंजेस कर लें जो मैंने बताई है। अगर हो सके तो कूलर में रहें, अगर नहीं हो पा रहा है, एसी में ही रहना है, तो ये बाल्टी वगैरह पानी से भरी हुई जरूर रखें। ओके, चल, थैंक यू।